ओम श्री माता शरणं मम। ओम श्री अरविंद शरणं मम। ओम श्री माता शरणं मम। ओम श्री अरविंद शरणं मम। आजिर ऑनलाइन डिवाइन ग्रेस पाठचक्र रे उपस्थित थिबा मोर अति आपणार समस्त अमृत अभिक्षु अपाव भाई माने आलोचनार विषय प्रकृति और विश्व प्रकृति भाग 5। कहीं कहीं आम मानक भितरे आश्चर्य होथिबा जे सतरे प्रकृति और विश्व प्रकृति विषय को नहीं इते सबू आलोचना कौन हो पारे। आज पार्ट 5 आज जोग समान ग्रंथ रे प्रभु श्री अरविंद ए सबू आलोचना करिसेंती भाई भणी माने। जेते दिन जाए आमर ज्ञानर परिसर प्रकृति और विश्व प्रकृति विषय रे आसी नाही सेते दिन जाए आम पूर्णजोग भितर को प्रवेश करू नाहंती। मन रखिथांतु पूर्णजोग माध्यम रे आमर प्रकृति रूपांतरित हेबो एवं आमे माने सब प्रभुंको स्वप्न रे अति मानव रे रूपांतरित हेबा। प्रभुंकर श्री अरविंदंकर जो पंचम स्वप्न रही किंतु अति मानव मानक ए पृथ्वी धारण करने को हेले विश्व प्रकृति मध्य रूपांतर हेबा को पड़िबो। एवं प्रकृति विश्व प्रकृति भितर जो संपर्क आमे गत 4टी भागरे ताकू आलोचना करिसंती। कारण कौनसी ना कौनसी बाटरे प्रकृति और विश्व प्रकृति सहित संपर्क रही एवं प्रकृति सहित यदि विश्व प्रकृति रूपांतर न होबो तेबे कौन होबो ना प्रभु श्री अरविंदଙ୍କ परि शरीर को इच्छा मृत्यु ग्रहण करिया को पड़िबो। देखंतु ए मानव जो अच्छी से अति मानव रे रूपांतरित होबो। आउ ए जो मानव अछंती अतीतर मानवठू निश्चित भाव में अलग आम मैंने समस्त जानुंट। मनुष्य चेतना स्तर रे उन्नति करिछि सत किंतु अल्प आयुष होई बंचुछि। नाक कान आखि पाटी जदि सबु समय रे अंगारकाम्ल गैस को पूर्ण करिवो तेबे ताहा ही होछि ना अल्प आयुषर कारण। अर्थात मनुष्य चेतनार उन्नति संगे संगे विश्व प्रकृति मनुष्यर सदा सुखी निरोग सुस्थ सबल प्रक्रिया को त्वरान्वित करि पारु नाही। तार अर्थटी होछि स्पष्ट। एणु करी मनुष्यर प्रकृति रूपांतर सांगरे विश्व प्रकृतिर रूपांतर आवश्यक। एथि लागि विश्व प्रकृतिर ऊर्ध्वरु एक उच्चतर शक्तिर आवाहन द्वारा ही प्रभुंकर स्वप्न साकार हो पारिबो। कारण से उच्चतम शक्ति जेतेबेले अवतरण करिवो सेतेबेले प्रकृति भी रूपांतर होबो। प्रकृति कहले आम मानकर प्रकृति रूपांतर होबो ता संगे विश्व प्रकृति मध्य रूपांतर होबो। एवं आम प्रकृति रूपांतर होगी आम जो अति मानव हेबा ये अति मानव मान को धारण करबा पई जो विश्व प्रकृति दरकार से विश्व प्रकृति मध्य तार रूपांतरित होई। ये हूँ प्रकृति और विश्व प्रकृति भितर संपर्क जो निगूढ़ संपर्क रही से संपर्क सब प्रभु श्री अरविंद जोग समन्वय आलोचना करिसेंती। आमे जनवरी मासरे भाग 4 को आलोचना करथिले, फेब्रुआरी मासरे करि नाहंती, वर्तमान भाग 5 को आलोचना करुछंती। तेणु आमे जेतेबेले जनवरी मासरे ताकू आलोचना करुथिले सेतेबेले आमे आलोचना करुथिले जे अन्नमय तथा प्राणमय कोशर जो प्राणिकता अच्छी ताहा होछि आमर देहस्थित जो जीवनटी से जीवनर मूल तत्व एवं जो सम्मिश्रण कहले कौन ना अन्नमय कोश आउ प्राणमय कोश रो जो सम्मिश्रण से सम्मिश्रण रे आमर स्थूल शरीरटी तैयारी होछि। एवं जार उपलब्ध समतावस्थाटी एही मानव सत्तार भूमिटी रे
विश्व प्रकृतिर जावतीय क्रियार भित्ति होई रही ये रही सृष्टि आरंभ ही रही सही देह और प्राण उपरे विजय हासिल करवाटा हेउची हठ जोगर उद्देश्य आमे आको आलोचना करथिले गत थर तेणु ये जो प्राण और देह उपर जो विजय हासिल करवाटा ताहा केवल हठ जोग द्वारा ही संभव हो पारिबो एवं से हठ जोगर सेमती किसी चमत्कार कथा नहीं केवल अच्छी आसन एवं प्राणायाम आसन और प्राणायाम द्वारा ताहा संभव हो पारे संभवटा हूँ कौन ना देह और प्राण उपर विजय हासिल वर्तमान देह और प्राण उपर आमर कर्तृत्व नहीं आम समस्त जानूँ जे आमर देह उपर कर्तृत्व नहीं आम सकाल 5टार उठिगली भावी था किंतु जदि बाहर ठंडा होची आ घोड़ी घाड़ी होइछु तबे हाँ आउ टिके अध घंटा लेट हेले भी चलवा एइभली भाव में आम भितर कौन होची ना आलस्य गुण गुड़िक तैयारी होची जद्वारा कि आम जो गोटे नीति नियम भितर जो बंचिबा को सब बेले चेष्टा करूथाउ से नीति नियम रु सबुदिन से आम कर पारनु बेले बेले कौन हुए ना तार गोटे व्यतिक्रम गोटे सृष्टि हुए तार कारण होची आमर जो शरीर रही आमर जो देह रही तापर आमर नियंत्रण आसु नाही किंतु हठयोगी माने आसन एवं प्राणायाम माध्यम रे से देह एवं शरीर उपरे प्राण उपरे तांकर कर्तृत्व थिला से माने जेमिति चाहूतिले देह को एवं प्राण को विनियोग करूतिले तेणु आमे जो जदि आसन एवं प्राणायाम योगासन एवं प्राणायाम शिक्षा जदि करिवा तेबे आमर जो शरीर रही आमर जो प्राण रही ता उपरे आमर कर्तृत्व आसिबो एवं यह द्वारा कौन हम ना गोटे आम भितर गोटे असाधारण स्वास्थ्य गोटे तैयारी हम असाधारण स्वास्थ्य कहले कौन जहाँ आम कल्पना कर आम कौन कल्पना करूँ आम भीतर अलस्य अच्छी आम भीतर रोग अच्छी आम भीतर जंत्रणा अच्छी ये जो अच्छी ये सब रहिबो नाही कर्तृत्व आसिबो प्राण उपरे एवं शरीर उपरे हठयोग द्वारा तेणु तार माध्यम रे कौन हम ना आम गोटे असाधारण स्वास्थ्यर अधिकारी हेबा एवं केवल खाली अधिकारी हेबा नहीं ए शरीर ए जो प्राण एक संपूर्ण और नमनीयता शरीर तैयारी करिवो जद्वारा कि आम भितर जो अभ्यास जो संस्कार जो बशवर्ती होई आमे जो बंचुछंती साधारण स्तर रे से साधारण स्तर जो प्रकृति थी से गोटे असाधारण प्रकृति रे रूपांतरित हबो एवं असाधारण केमिति होउची ना से असाधारण जो शक्ति जो सामर्थ्य से विश्व प्राण गोटे अच्छी से विश्व प्राण शक्ति सामर्थ्य आम शरीर भितर को अवतरण करे ताहाकु कहती विश्व प्राण बोली कहते गोटे योगासन अच्छी तार ना हूँ मयूरासन मयूरासन कौन करा जाए ना प्रथमे आमे मुह को माड़ी तल मुहा हुई शोईजा एवं तापरे दुई हाथ को कहूणी पाखरे भीतर पट को बेंड करी पेटर सेंटर रखी शरीर को ऊपर को धीरे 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 उठेबा शरीर कौन सी अंग तल को लगे नहीं यह जदि प्रतिदिन 2 ରୁ 5 मिनिट जाए अभ्यास करा जाई पारे प्रथमे प्रथमे तापरे सामर्थ्य को नहीं बढ़ा जाई पारे एवं एई आसन द्वारा कौन हुए ना मयूर आपको मयूरासन बोली कहती यही आसन द्वारा मयूर जमी माने गुड़ी खाइले मयूर कौन करे खाद्य को हजम कर दिए तेणु ठीक से ही भाव में कौन हम ना आम भितर से जो हजम कर क्षमता आसब जो क्षमता की आमर बयस बढ़िया साथी न थाए आमर जो बयस बढ़ु थाए से आमर हजम कर कैपासिटी मान क्षमताटा धीरे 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 कमी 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 जाऊ थाए किंतु जो माने मयूरासन को अभ्यास करती से माने तमाम जीवन से मानकर पाचन क्रिया माने हजमर जो प्रक्रियाटी से हजमर प्रक्रियाटी सबु समय रे त्वरान्वित भाव में रोथाए तेणु हजम कर जो क्षमता बढ़िया मयूरासन द्वारा एवं आउ गोटे कौन हम ना जो अग्निमांद्य रोग अच्छी से अग्निमांद्य रोगरू आमको मुक्ति मिल यह तो आम उदाहरण नहीं गोटे आसन एमती जिते सब योगासन अच्छी कहती 64 प्रकार योगासन बोली अच्छी
तेणु से योगासन को आम जब करवा प्रत्येक योगासन गोटे गोटे रोगर निराकरण अच्छी तेणु आम जब सबू योगासन को करने को चाहिए तेज आम शरीर तो निरोग हो किंतु जदि योगासन न करवा ताले आम भितर से रोग सब रोग प्रतिषेधक जो क्षमताटी तैयारी हम ना आम तो रोगर पड़ियानी बोली केबे हेले कहि परिबा नाही कारण आमे माने समस्ते ता भितरे भुक्तभोगी अनुभवी आमे माने समस्ते तेणु ये जो आसन करवा जो क्षमताटी आम भितर तैयारी हुए सेटा कोठु आसे क्षमताटी सी आसे विश्व प्राण कोड अछि विश्व प्रकृति भितर से विश्व प्राण अछि से विश्व प्राणर शक्ति आम शरीर को अवतरण करे हठ जोग माध्यम रे तेणु हठ जोगी माने यही जो सामर्थ्य ये सामर्थ्य को से अधिकार कर नहीं थांती आपणे नहीं थांती जद्वारा आमर जो शरीर अच्छी जावतीय अशुद्धता जहाँ जहाँ अशुद्धता सब आम भीतर अच्छी से सब अशुद्धता ये योगासन माध्यम रे दूरीभूत हो एटा हूँ योगासन कथा किंतु सबुठार अधिक महत्वपूर्ण साधन होउछि श्वास प्रश्वास प्रक्रिया गुड़िक लगी आपणार नाड़ी चक्र को निर्बाध करी रखिबा प्राणायाम माध्यम रे एटा होछि सबुठार महत्वपूर्ण कारण श्वास कहले कौन प्राण कहले जहाँ श्वास कहले ताहा तेणु प्राण को नियंत्रण करिवार अर्थ होछि आमे श्वास क्रिया को नियंत्रण करिबा कारण श्वासर प्रक्रियाटी होउछि प्राणिक शक्ति गुड़िकर सर्वमुख्य भौतिक प्रक्रिया तबे प्राणायाम रे कौन हुए ना प्राणमय कोशटीर जो प्राणिक गत्यात्मकतार कुंडलिनी शक्ति जो रही से कौन जागृत हुए नाड़ी चक्र आम ताको कहूँ से कुंडलिनी शक्ति जागृत हुए एवं साधारण मनुष्य तार जीवन स्तर रे जहाँ सब से करि पारि नाही चेतना क्षेत्र रे से असाधारण भाव से विकसित हुए तेणु प्राणायाम लगी योगी माने आपको एमिति भाव में अभ्यास करती केवल से गोटे मात्र कारण जे श्वास प्रक्रिया को नियंत्रण करवा एवं नाड़ी चक्र मान जो कुंडलिनी शक्ति रही से कुंडलिनी शक्ति को उज्जीवित करवा यह हूँ हठयोगी मानकर मूल लक्ष्य गोटे प्राणायाम नाम हूँ अलम विलम बोली कहते अलम विलम आम जब मन न रखिपर ताबले पूरक कुंभक रेचक ये तीन भाग तीन ना आम कह गोटे प्राणायाम ताकू कहती पूरक कुंभक रेचक पूरक माने कौन ना वायु नेबा भितर को कुंभक माने कौन ना से वायु को आम पेट भितर रखा जिते समय पार्टी रखा जिते भाविबा जे आम आ रखिपर ना सी हूँ रेचक तापर आम ताको छाड़िबा हेले से प्रक्रिया हूँ कौन ना पद्मासन रे बसी जिबा आमर बाम नाकपुड़ा अच्छी डाहाण नाकपुड़ा अच्छी जेकोसी गोटी को आम व्यवहार करवा पूरक पाई एवं आउ गोटे व्यवहार करवा रेचक पाई दुईटी जाक सांगर सांगर व्यवहार हम ना हेले मन करा जो बाम नाकपुड़े को बंद करवा दक्षिण नाकपुड़े आम श्वास नेबा वायु नेबा नेला परे पेट को पूरा फुल करवा वायु द्वारा तापरे दुई नाकपुड़ा को बंद करवा बंद करी से वायु को आम केते समय रखिपर भितर से समय आम चेष्टा करवा जिते भाविबा आम आउ रखिपर ना तेरे कौन करवा ना जो नाकपुड़ा को आम बंद करथिले ताको खोलिबा एवं जो नाकपुड़ा आम वायु नहीं ताकू आम बंद करवा एवं जो नाकपुड़ाटी वायु नेला बेले बंद होता से नाकपुड़ा द्वारा आम भितर जो वायु अच्छी ताकू आम छाड़वा ताकू कहती रेचक बोली कहते तेणु ये जो प्राणायाम टी रहा ये प्राणायाम अभ्यास करने द्वारा कौन हुए ना जो वायु आमर फुसफुस भीतर जो प्रवेश करे फुसफुस भितर जो सब कोष मान रही से कोष मान बहुत सक्रिय एवं संगठित होती से माने इतने सक्रिय होती जे भाई बहन मैंने आपण मैंने विश्वास करें ना केवल अभ्यास जदि करेंगे आपण जापर जे से कोष माने इतने संगठित एवं एते सक्रिय होती जे आम मैंने समस्त जाचु जो कोरोना
भाइरस जो प्रभाव रही है समस्त जाचु कारण कोरोना भाइरस कौन करे ना प्रवेश करे फुसफुस भीतर को एवं फुसफुस रे जो कोष मान रही से कोष मान से क्षत विक्षत कर दियंती नष्ट कर दियंती नष्ट करने द्वारा कौन हुए ना आम प्रभावित हो कोरोना द्वारा किंतु जो माने ओलम विलंब ये जो प्रक्रिया प्रतिदिन करुथिबे ए कोरोना भाइरस जिते फुसफुस भीतर को प्रवेश करिवो से तार कौन से कार्यक्रम सेठी हेई पारिबो नाही ये केवल मु कथारे कहूची आपण माने सुनुथिबे जदि आम ताको अभ्यास करवा तेज आपण माने जानी पारिबे जो अनुभव भीतर को आपण मानकर आसीबो जे आपण मानकर फुसफुस केते हल्का लागिबो केते नमनीय होबो एवं केते आपण को कंफर्टेबल लागिबो दैनंदिन जीवन टी आपण को बहुत कंफर्टेबल लागिबो तेणु एई भली भाबरे अनेक गुड़िया प्राणायाम अछि ये जो प्राणायाम द्वारा कौन हुए ना आम भितर इते प्रतिशोधक शक्ति जागृत हुए जे प्रकृत में आम विश्वास कर परिबा नहीं किंतु हठयोगी माने ताकू करुथिले तेणु हठयोगी माने ये जो परिणाम गुड़ी को जो आदरी नौथिले जहाँ आम आखि को गोटे मैजिक परि देखा जिवो गोटे चमत्कार परि देखा जिवो ताहाकू से माने कौन करथिले ना अख्तियार करथिले स्थूल एवं भौतिक मन उपरे बड़ सहज रे आपनार प्रभाव को विस्तार करबा पाई हठयोगी माने सक्षम होई पारथिले मात्र ये सबू अयसाश्रम परे आमे प्रकृत रे कौन उपलब्धि करूछु ताहा प्रश्न पचारिबार कथा शरीरं आद्यम खलु धर्म साधनम शरीर होची आद्य माने आग सर्वप्रथम होची शरीर शरीर को दायित्व नेबा होची मूल कथा जो माने शरीर को दायित्व नेबे नाही जत्न नेबे नाही से माने चेतनार उन्नति पथरे अग्रगति करि परिबे नाही जोग पथरे पाद देई पारिबे नाही तेणु शरीर को प्रथमे जागृत करने को पड़िबो जत्न नेबा को पड़िबो ताकू रोगमुक्त करने को पड़िबो व्याधि जरा मृत्यु सबुठारु ताकू मुक्त करने को पड़िबो तेणु शरीरं आद्यम खलुधर्म साधनं अर्थरे केवल भौतिक और जड़स्थ जीवनटीर संरक्षण यह सर्वोत्तम परिपूर्णता केवल हठ जोग माध्यम हुए शरीर पाई एवं एपरिकी विशेष अर्थ कहले भौतिक जीवनटीर अधिकतर उपभोग करिवार सामर्थ्य को ही केवल अनुशीलन करे भौतिक जीवनटी सुस्थ सुंदर सबल एइभली भाबरे जो बंचिबा निरोग एइभली भाबरे बंचिबार क्षमताटिए ही तैयारी हबो किंतु विश्व प्राणर जो शक्तिमता गुण एई भौतिक शरीर रे संग्रह हुए ताहा विश्व प्रकृतिर कौन उपकार रे आसेनी ताहा विश्व प्रकृतिर कौन उपकार आसेनी माने कौन ना मन कर जो आमे जो उलम विलम जो कथा होतिले प्राणायाम टी तार द्वारा मु कौन कली ना मो भितर जो भाइरस कोरोना भाइरस जो प्रवेश करिवो मु ताको कौन करछि ना प्रतिहत करि पारुछि मो भितर जो कोष अछंती से कोष माने सब प्रतिहत करि पारुछंती काहेकि ना मु से प्राणायाम टी करूछि तार द्वारा मो भितर शक्ति संग्रह होउछि किंतु कथा होउछि जे ताहा विश्व प्रकृति उपर प्रभाव पकई पारु नाही तार अर्थ होउछि कोन ना जेउ शक्तिमता मो भितर तयारी हला सेही शक्ति केवल मो पाई उद्दिष्ट हला ताहा अन्य मानक पाई व्यवहार होई पारला नाही तेणु विश्व प्रकृति उपरे प्रभाव पड़िला नाही तार अर्थ होउछि जे जेउ शक्ति मो भितर संग्रहित हला ता अन्य मानकर किछि उपकार रे आसी पारला नाही सेति पाई प्रभु श्री अरविंद कहउचंती जे विश्व प्रकृतिर कौनसी उद्देश्य साधन हुए नाही हठ योगी मानक द्वारा बरं हठ योग साधन पाई दैनंदिन जीवन बहुत समय आप व्यय करने को पड़े किंतु विश्व प्रकृति और प्रकृति कथा जो आसे से प्रकृतिर रूपांतर सब हो जाए किंतु विश्व प्रकृति उपरे तार किसी प्रभाव पड़े ना किंतु प्रभु श्री अरविंद कहउचंती योग समन्वय राजयोग टेक्स ए हायर फ्लाइट इट एम्स एट द लिबरेशन एंड परफेक्शन नॉट ऑफ बॉडीली but of the mental being, the control of the emotional and the sensational life,
the mastery of the whole apparatus of the thought and consciousness. तार अर्थ हला आपनार भौतिक सामग्रीटी को नहीं हठयोग जहा करे आ गोटे राजयोग बोली गोटे अच्छे राजयोग कौन हुए ना राजयोग भी से हुए किंतु राजयोग आउ गोटे अधिक काम करे कौन ना सर्वप्रथम काम तार सीधा जे मन चेतना को शुद्ध और शांत करवा यह हूँ राजयोगर प्रधान एवं मुख्य काम। तेणु राजयोगी माने हठयोग को करती किंतु ता सहित मन चेतना को शुद्ध और शांत करती। पुणी प्रभु कहते द प्रिलिमिनरी मूवमेंट ऑफ राजयोग is a careful self-discipline by which good habits of mind are substituted for the lawless movements that induce the lower nervous being. By the practice of truth, by renunciation of all forms of egoistic seeking, by abstention from injury to others, by purity, by constant meditation and inclination to the divine Purush, who is the true Lord of the mental kingdom, a pure, glad, clear state of mind and heart is established. तार अर्थटी होची भगवान श्री कृष्ण से कथा अर्जुन को कहते ब्रह्मचर्य अहिंसा च शरीरं तप उच्यते। शरीरटी सेते बेले शुद्ध हब बा शरीरर तपस्या होची सेया जेते बेले एई शरीर ब्रह्मचर्य और अहिंसा को ग्रहण करिवो आदरी नबो। कारण जेतेबेले से अहिंसा को आचरण करिवो सेई कथा आमे ऊपर पढुथिले जे इट विल बी फ्री फ्रॉम ऑल फॉर्म्स ऑफ इगोइस्टिक सीकिंग and it will be free from injury to the others, and all those things that will be happened with respect to the purity and the constant meditation and inclination of the mind towards the higher consciousness. तेणु से कथा जेतेबेले अहिंसा आचरण जणे करिवो ए सब गुण गुड़िक ता भितर हब नाही। तेणु ब्रह्मचर्य अहिंसा च शरीरं तप उच्यते बोली जहाँ भगवान श्रीकृष्ण कहते ताहा होची राजयोगर लक्षण एवं राजयोगर लक्षण एथिपाई कहा जाउची जे राजयोगरे हठयोग भी हब एवं हठयोग सहित मन चेतना को शांत एवं शुद्ध करा जिवो। शांत केमती करा जिवो ना थ्रू मेडिटेशन, शुद्ध केमती करा जिवो ना ब्रह्मचर्य और अहिंसा को पालन करबा द्वारा। राजयोगर एडा प्रथम सोपान राजयोगर। तार परवर्ती सोपानटी होची मन तथा इंद्रिय चयर नित्य नैमित्तिक क्रियात्मकता गुड़िक संपूर्ण भाव में शांत करी आनिबा को पड़िबो जेपरिकी अंतरस्थ आत्मा चेतनार आहरी उच्चतर स्थिति को आरोहण कर जाई परिवा लगी मुक्त होई जिवो एवं तार प्रक्रियाटी होची मेडिटेशन एवं अहिंसा ब्रह्मचर्य ए दुईटी जाक जेतेबेले आमे ग्रहण करिबा बा राजयोगी माने जेतेबेले से माने आपणे नियंती तेबे ब्रह्मचर्य पालन द्वारा कुंडलिनी शक्तिर जागृत हुए एवं अहिंसा आचरण करिबा द्वारा प्राण एवं मन नीरव हुए एवं जेतेबेले मन नीरव हुए एवं मेडिटेशन माध्यम रे ध्यान करिबा माध्यम रे जड़े उच्चतर शक्ति सहित जोगाजोग स्थापन करि पारे एवं यह केवल राजयोग ही संभव किंतु हठयोग यह संभव नुहे। किंतु ये जो हठयोगर आश्रय आमको नेबा को पड़िबो काईकि ना हठयोगर बिना आश्रय रे इंद्रिय मान को नियंत्रण करिवार क्षमता आसीबो नाही। तेणु राजयोग कौन हुए ना इंद्रिय मान को नियंत्रण करा दिबो, शरीर को नियंत्रण करा दिबो, प्राण को नियंत्रण करा दिबो, ताहा सहित मन चेतना को शांत एवं शुद्ध करिया को पड़िबो। जद्वारा कौन हुए ना आमर जो अस्थिर मन रही राजयोग द्वारा
आमर जो अस्थिर मन रही से अस्थिर मन संपूर्ण भाव में स्थिर एवं अविचल रहे एवं तार प्रभावटा का द्वारा हम ब्रह्मचर्य एवं अहिंसा द्वारा मनोशक्तिर एकाग्र अभिनिवेश द्वारा मेडिटेशन द्वारा राजयोगी को एक उच्चतर शक्ति सहित संयोगीकरण पथटी परिष्कार हो जाए बाटटी खोली जाए। प्रभु कहते स्लोली स्लोली अटेन utmost inner concentration leads to a state of consciousness which is called as samadhi। जने जदि ब्रह्मचर्य को अवलंबन करिवो, जने जदि अहिंसा को अवलंबन करिवो, जने जदि हठ जोग को आपणेई नेबो, तेबे मन जो परिमाण रे नीरवता को अवलंबन करिवो बा नीरवता को ग्रहण करिवो बा नीरवता भितर बंचिबा को चाहिबो, आम माने समस्त से भितर बंचिबा को चाहिबा। तार अर्थ जने जेतेबेले राजयोगी टीए हबो सेतेबेले मनोचेतना सहित तार जो संयोग स्थापन हबो से संयोग स्थापन प्रक्रिया को कहा जाए समाधि। तेणु समाधि रे सेतेबेले जने उपनीत हबो जेतेबेले एई सब गुण गुडी को आमे आपणई नेबा एवं समाधि अवस्था रे मन आपणार से सीमाबद्ध जागरण कालीन क्रियात्मकता मध्यरु आपना को मुक्त कर देबो। जो सीमाबद्ध भितर जो आमे माने समस्त रही मनुष्यर जो मनटी जो सीमाबद्ध भितर रही से मनटी कौन हम ना सीमा को अतिक्रम कर सीमा को अतिक्रम कर माने कौन ना जो उच्चतर शक्ति रही से उच्चतर शक्ति को मन केबे हेले कलना करि परिबो नाही। तेणु उच्चतम शक्ति को जो कलना करिवार क्षमताटी सेतेबेले आसीबो जेतेबेले जणे राजयोग को आपणई नबो एवं एई माध्यम रे जेतेबेले समाधि को तार प्राप्त हबो सेतेबेले कोन हबो ना तार जो मनर जो सीमा रही से सीमाटी व्याप्त होइजिवो एवं उच्चतर स्थिति को प्रवेश करिवा पाई चेतनाटी उच्चतर स्थिति को प्रवेश करिवा पाई तार जो सामर्थ्य हबो से सामर्थ्य कोन हबो ना सामर्थ्यर बाटटी धीरे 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 खुली आउ समाधि जेतल प्राप्त होइजिवो राजयोगीर दुईटी पर्पज फुलफिल हुए। दुईटी पर्पज गोटे होची कोन एक शुद्ध मानस क्रिया को आपणा क्षेत्र रे अंतर्भुक्त करी रखे जहाँकि एही बाह्य चेतनाटीर जावतीय कार्य मुक्त होई रही थाए एवं सेही सोपानटी को आउरी उच्च सेही अतिमानस भूमि गुड़ी को मध्य को उत्तीर्ण हो जाए। ये होची गोटे पर्पज कौन हम ना से उच्चतम शक्ति सहित तार संपर्कटी तैयारी हम ये कथाटी प्रभु एवं तार उच्चतम शक्ति सहित जो संयोग स्थापन हम सेतेबेले तार जो बाह्य क्रियात्मकता रही से बाह्य क्रियात्मकता सहित तार आ संपर्क रहिबो नाही। से केवल ही केवल से भगवत संपर्क सहित जोड़ी हो उच्चतम शक्ति सहित एवं एमती गोटे समय आसो जे उच्चतर शक्ति सहित संपर्क स्थापन करू करू से जो अतिमानस चेतना रही से अतिमानस चेतनार स्तर को उत्तीर्ण हो राजयोगी से अतिमानस जगत अतिमानस चेतना को उत्तीर्ण हो गोटे राजयोगी एटा गोटे पर्पज फुलफिल हम। द्वितीयटी कौन हम ना आपणार विषयटी उपरे चेतनार क्रम विवर्तन तथा एकाभिनिष्ट निविष्ट शक्ति संचरण सामर्थ्य को प्राप्त करे अर्थात निजर शक्ति सामर्थ्य पराकाष्ठा आदि बहु गुण रे भगवत अभिमुखी होई पारे जद्वारा निज उपरे संपूर्ण नियंत्रण प्रक्रियाटी तैयारी हो जाए संपूर्ण भाव में हठयोग द्वारा प्राण उपरे शरीर उपरे नियंत्रण आसीजिवो एवं समाधि अवस्था को प्राप्त हेले मन उपरे नियंत्रण आसीबो एवं मन उपरे जेतले नियंत्रण आसीबो से मनटी उच्चतर चेतना सहित संपर्क स्थापन करिवो एवं राजयोग व्यतीत यह संभव नुहे। तेणु जो नूतन सामर्थ्य प्राप्त हुए ताहा केवल ही केवल विश्व सामर्थ्य ही आम भीतर को आसे। ये सब जिन आम भीतर ना आम भी अनुभव करूना आमे सब ये सब कथा होचु ये सब आलोचना करूचु किंतु या आम अनुभव भितरे नाही
जो माने राजयोग को अवलंबन करुछंती जो माने राजयोगी होइछंती सेमानकर एही अनुभूति गुड़िक थिबो एही अनुभव गुड़िक थिबो तेणु जहाँ सब अनुभव भितर हेले जो माने राजयोगी हेबे सेमानकर अनुभव भितर अछि किंतु जो माने राजयोग करूनांती सेमानकर अनुभव भितर नाही तार अर्थ होउची कोन ना राजयोगी माने जहाँ अनुभव करंती सेही तो मनुष्य शरीर किंतु राजयोगी माने जहाँ अनुभव करंती ताहा एही विश्व प्रकृति भितर नथाए सॉरी से सबू विश्व प्रकृतिर सामर्थ्य भितर थाए एवं ताहा आम शरीर भितर को प्रवेश करे राजयोग माध्यम तेणु आमे जहाँ किसी चमत्कार जिनस बा किसी मैजिक किसी गोटे आश्चर्य कथा जिते माँ श्री अरविंदर विषय आम सब आलोचना कर माँ श्री अरविंद जीवन में अनेक आश्चर्य कथा अनेक चमत्कार कथा सब आम शुणुंट तेणु से सब गुड़िक आसूची कहीं ना से सब गुड़िक आसबार कारण हूँ जे राजयोग प्रक्रिया रे जो जीवन टी चले से जीवन भितर जो सब चमत्कार घटना गुड़िक सब हुए ताहा होती तार मूल कारण हूँ जे राजयोगीर समाधि अवस्था से समाधि अवस्था को जो प्राप्त हम ये जो असाधारण कथा गुड़िक आम जानी ना माने आमर अनुभव भितर ना कि आम शुणिक जाचु से सब गुड़िक आम आम भितरे ताकू आम धारण कर मोटामोटी कहबा बोले यही समाधि द्वारा जड़े राजयोगी इज एबल इन द वेकिंग स्टेट टू एक्वायर डायरेक्टली व्हाट एवर नॉलेज एंड एक्साइट व्हाट एवर मास्टरी मे बी यूजफुल और नेसेसरी टू हिज एक्टिविटीज इन द ऑब्जेक्टिव वर्ल्ड ये जो पार्थिव जगत रही ए पार्थिव जगत भितरे पार्थिव जगत भितर आम जो बंची से बंचवा भितर राजयोगी भितर कौन हम ना एमती गोटे चेतना टी आपे आपे तैयारी हम से कथा प्रभु श्री अरविंद कहते इज एबल इन द वेकिंग स्टेट टू एक्वायर डायरेक्टली व्हाट एवर नॉलेज जो ज्ञान दरकार से ज्ञान गुड़िक सीधा सड़क भाव में आमर राजयोगीर शरीर भितर को प्रवेश कर एवं जो ज्ञानर आवश्यकता अच्छी जो समय आवश्यकता अच्छी से ही समय से मुहूर्त सीधा सड़क भाव में से भीतर को प्रवेश कर यार उदाहरण होती प्रभु स्वयं श्री अरविंद निजे प्रभु जिते सावित्री जिते लेखा चली थाए प्रभु से साधक माने प्रभु पाखे बसी था प्रभु डिटेक्ट करुँगी सावित्री सब लाइन साधक माने लिखुता एवं बेले बेले प्रभु श्री अरविंद निजे तांकर टाइप राइटर रे से सब लाइन गुड़िक से सब मंत्र गुड़िक आपे आपे ताकू से टाइप कर दू था तेणु कहबार अर्थ है जे से राजयोग भितर को जड़े जो प्रवेश कर समाधि अवस्था जो उपनीत हम से तार भीतर को तार शरीर भीतर को से जो ज्ञान रही उच्चतम स्तर रे जो ज्ञान रही से ज्ञान सीधा सड़क भाव में तार शरीर भीतर को अवतरण करते दरकार अच्छी से अवतरण कर आवश्यक से अवतरण कर केवल संभव हो पारे राजयोगी मान द्वारा पुणी प्रभु कहते से जोग समन्वय राजयोगर पद्धति रे आध्यात्मिक जीवन ही समाधिर अवस्थाटी सहित विशेष भाव में जोड़ी हो रहे केवल राजयोग कले हम ना राजयोग जिते समाधि अवस्था को प्राप्त हम से जाई विशेष भाव में विश्व प्रकृति सहित जोड़ी एवं एपरी एक आध्यात्मिक जीवन टीए ता भितर तैयारी हम जहाँ कि ग्रहण कले से बाकी आउ जहाँ रहा तार चारिपटे ताकू सी गौण भाव में ग्रहण कर मुख्य भाव में कौन ग्रहण कर राजयोगी हेबा उच्चतम शक्ति सहित संपर्क स्थापन करवा समाधि अवस्था को प्राप्त करवा एवं चेतनार जो उत्तरण हम से अतिमानस चेतना सहित जोड़ी होवार जो प्रक्रियाटी से प्रक्रियाटी ता भितर तैयारी हम बाकी आउ जहाँ तापाई रहिबो से सब गौण भाव में प्रकाशित होइथो यही भूमि को सेते आमे ओल्हाई आसीबा जेते बेले आमे से समाधि अवस्था को प्राप्त हवा एवं
এই যে সমাধি অবস্থা को प्राप्त হবা সে সমাধি অবস্থা को प्राप्त হলে কোন হবো না সে সমাধি অবস্থাটি অনেক দিন যায় অনেক সময় যায় সে তিষ্ঠি রহিব কেতেবেলে না যেতেবেলে এই শরীরটি সমাধি অবস্থাକୁ ଆସିଲା ପରେ ভক্তি কর্ম ও জ্ঞানর ত্রিবিধ যোগ মার্গর ভিতরକୁ প্রবেশ করিব সেতেবেলে সমাধি অবস্থার পূর্ণতা আসিব কিন্তু সমাধি অবস্থার সেতেবেলে পূর্ণতি আসি ନାହିଁ যেবে জଣେ বা রাজযোগী জଣେ ভক্তির যোগ মার্গ কর্মর যোগ মার্গ জ্ঞানর যোগ মার্গ ভিতরକୁ প্রবেশ করি ନାହିଁ ও যেতেবেলে সে প্রবেশ করিব সেতেবেলে সমাধিটি তার পূর্ণতা প্রাপ্ত হব পূর্ণতা লাভ করিব ভক্তি যোগটা হচ্ছে অলগা ভক্তি যোগর মার্গটা হচ্ছে অলগা প্রথমে ভক্তি যোগর মার্গ তারপরে ভক্তি যোগ প্রথমে জ্ঞান যোগর মার্গ তারপরে জ্ঞান যোগ প্রথমে কর্ম যোগর মার্গ তারপরে কর্ম যোগ তেণু যেতেবেলে সমাধি অবস্থাକୁ প্রাপ্ত হবা সেই সমাধি অবস্থাটি সেতেবেলে পূর্ণতা লাভ করিব যেতেবেলে সমাধি অবস্থারে থাই জଣେ জ্ঞানর মার্গ জ্ঞান যোগর মার্গ কর্ম যোগর মার্গ আর ভক্তি যোগর মার্গ ভিতরକୁ প্রবেশ করিব তেবে যাই তার সমাধির পূর্ণতাটা আসিব ଆଉ ଜ୍ଞାନ ଯୋଗର ମାର୍ଗ ଭିତରକୁ ପ୍ରବେଶ କରିବାର ମୂଳ ଲକ୍ଷ୍ୟଟା କ'ଣ ନା ମୂଳ ଲକ୍ଷ୍ୟଟା ହେଉଛି ଆମେ ମାୟା ଠାରୁ ଦୂରରେ ରହିବା ମାୟା ଠାରୁ ଦୂରରେ ରହିଲେ ଆମେ ଜ୍ଞାନ ଯୋଗର ମାର୍ଗ ଭିତରକୁ ପ୍ରବେଶ କରିପାରିବା ଏଥିପାଇଁ ଆମର ପ୍ରସ୍ତୁତି ହେବ ମୁଣ୍ଡକ ଉପନିଷଦରେ ଗୋଟେ ଶ୍ଲୋକ ଅଛି ବ୍ରହ୍ମୈବ ଇଦଂ ଅମୃତଂ ପୁରସ୍ତାତ୍ ବ୍ରହ୍ମ पश्चात ब्रह्म दक्षिणेच्च उत्तरेण अधः चौर्ध्वं प्रसूतं ब्रह्मेव इदं विश्वम तार अर्थ होती जे आमर चारि पाखरे जहा रहिला पूर्व पश्चिम दक्षिण उत्तर आकाश पाताल ऊर्ध्व अर्ध जहा जहा आम देखु आम चारि पाखरे जहा जहा रहिला पूर्व पश्चिम दक्षिण उत्तर मिसेकी जहा जहा रहिला ए सबु भितरे केवल ब्रह्म को देखिबा भगवान श्रीकृष्ण भी कहउचंती तुम भितरे जेतेबेले सेही भावटी तयारी हबो जे मु होउची एकोहम बहुश्यामी मु होउची एक किंतु मु समस्तंक भितरे अछि एही भावटी जेतेबेले प्राप्त हबो सेतेबेले जाई तुम भितरु मायाटा दूरीभूत हबो ए कथा भगवान श्रीकृष्ण कहते और मुंडक उपनिषद से श्लोकटी अच्छी तेणु माया ठारू दूरे रहा पुणी गुणत्रय विभाग जो अच्छी गीतार से गुणत्रय विभाग जोगे आउ गोटे श्लोक अच्छी जे आम कौन कले माया ठारू दूरे रही पारिबा सम दुख सुख स्वस्थ्य समलोष्टास्म कांचन तुल्य प्रिया प्रियो धीरो शूल्यो निंदात्म संस्थिति अर्थात सुख दुख को जे समान देखे जे सब बेले प्रसन्न रहे जे माटी पत्थर सुना ए समस्त को समान मूल्य दे जे प्रिय अप्रिय को समान दृष्टि देखे निज प्रति निंदा प्रशंसा जार समान भाव थाए ज्ञान थाए ताकू माया स्पर्श करे नहीं तेरे मायाटी कौन जी दुख रे भांगी पड़ुथबो जी सुख रे बेसी विभोर हो जाउथबो रोग आसिले निजको हेय मन करथबो भगवान अभिशाप बोली भाबुथबो कहार अभिशाप बोली भाबुथबो रोग आसिले बा मृत्यु आसिले कहबो मोर भाग्य खराब बा मृत्यु को नहीं मु भयभीत हेबी बा किए निजर लोक किए मृत्युवरण कले मु शोकरे भांगी पड़ी दुखरे भांगी पड़ी ए सब जो गुण गुड़िक हूँ मायार सब गुण तेणु माया जो मान निकट में नाही तार लक्षण हूँ कौन ना से समस्त को देख समान भाव समस्त भितर भगवान अवस्थिति अच्छी बुझ
एवं जितेबले जड़े बुझिबो जे मो भितर जो आत्मा तांको भितर भी सही आत्मा शरीर मृत्यु हुए किंतु आत्मार केबे मृत्यु हुए नहीं ए आत्मा टी चली जाए पुणी नूतन शरीर धारण करने को यही भली चिंता और चेतना टी जा भितर तैयारी हुए जा भितर जागृत हुए सही माने सब माया ठार दूर रहती एवं माया ठार जितेबाला आम दूर रहिबा सेतेबेले आमे ज्ञान जोगर मार्ग ज्ञान जोग मार्ग भितर प्रवेश करवा ज्ञान जोगटा हूँ अलग कथा ज्ञान जोगर मार्ग रे आमे पाद दे पारिबा थॉट्स एंड एफ्रोजिम रे प्रभु श्री अरविंदंकर थॉट्स एंड एफ्रोजिम 426 426 रे कहउचंदी गोटे सुंदर कथा कहउचंदी जे जणे केमती माने प्रभुंक भितरे से माया नथिला बोली से भितरे सेटा सूचना हेची उल्लेख हेची The whole world is my seraglio and every living being and inanimate existence in it is the instrument of my rapture. 426 thoughts and aphorism प्रभु श्री अरविंदंकर seraglio माने अंतःपुर आ rapture माने कोन ना आत्मा स्तर रे भल पाइबा ताकू इन कहंती rapture तेणु ये जो 426 थॉट्स एंड एफ्रोजिम रे प्रभु कौन कहउतनी ना द होल वर्ल्ड इज माय सेराग्लियो ये समग्र विश्व ब्रह्मांड होती मोर अंतःपुर एवं ता भितर की अछंती एवरी लिविंग एंड इनएनिमेट एक्जिस्टेंस जेते सब सजीव निर्जीव अछंती एही विश्व ब्रह्मांड रे ये समग्र विश्व ब्रह्मांड होती मोर अंतःपुर एवं मोर जो भल पाइबार जो गोटे कथा अछि रैप्चर आत्मिक स्तर रे जो भल पाइबार जो कथा अछि ता भितरे समस्त सजीव निर्जीव मानकू मु एते भल पाए जे मो ए समग्र विश्व ब्रह्मांड होची मोर अंतःपुर एवं अंतःपुर रे मु समस्त को भल पाए मु समस्त को मो भितरे मु रखीची प्रभु श्री अरविंद एई कथाटी कहउचंदी भाई बहन माने ए जो चिंताटी एई चिंता द्वारा माया आमको स्पर्श करिवो नाही तेणु आमे जदि माया ठारू दूर रहिबाकू चाहूचंती तेबे आमे सही मुंडक उपनिषदर श्लोक रे जहा कुआ जाईची जे सर्वसम्मति क्रमे सर्वाग्रे सबु स्थान रे सबुठी आमे कोन करबा केवल सही एक परम ब्रह्म बा भगवान को देखिबा पई चाहिबा जानिबा पई चाहिबा तांको अनुभव करिबा पई चाहिबा तांको बुझिबा पई चाहिबा तेणु माया को बुझीवा पर्याय रे ज्ञानर मार्गटी चेतनार क्षेत्र को लंबी जाए एवं साधारण चेतनार जगतरू कहा को वर्जन करने को हबो आ सही ज्ञान आपे आपे आसी जाए कहा को वर्जन करिवे एवं कहा को रखिवे सही ज्ञानटी आपे आपे आसी जाए जद्वारा व्यक्ति आत्मा आपण को सही सर्वोच्च परम को मध्य को संपूर्ण भाव रे लंप प्रदान करि दिए एवं अहेतुक परम आनंद भितर जड़े बास करे तार बासस्थान टी अहेतुक परम आनंद भितर तैयारी हुए तापे हमको कौन करने पड़ो ना माया ठारू दूर रहिबाकू पड़ो एवं ए जो अहेतुक परम आनंद भितर बास करिवार अर्थ हेउछि भगवत मार्ग रे प्रवेश करिवार आरंभ भक्ति मार्ग रे प्रवेश करिवार आरंभ तेणु ज्ञान मार्ग भितर को प्रवेश करने को माया को छाड़िया पड़ो आम जो माया को छाड़देला आम जो जीवन टी बंचा से जीवन टी हूँ भक्ति मार्ग को प्रवेश करिवार आरंभ तापर प्रभु कहउचंती द प्रिंसिपल ऑफ भक्ति योगा इज टू यूटिलाइज ऑल द नॉर्मल रिलेशंस ऑफ ह्यूमन लाइफ इनटू व्हिच इमोशन इंटर एंड अप्लाई देम नो लॉन्गर to transcend worldly relations but to the joy of the all loving, the all beautiful and all blissful. तेणु भक्ति जोग मार्ग भीतर केमती पशिबा माया को छाड़िले जो जीवन टी तैयारी हो से भक्ति जोग मार्ग भीतर को प्रवेश कला एंट्री कला अच्छा भक्ति जोग मार्ग भीतर प्रवेश कला परे पुणी प्रभु कहउचंती कोन ना ए जो भौतिक जीवन टी रही से भौतिक जीवन भितर आमे जेमती भौतिक जीवन रे आमे जेमती भल पाउछु आमे समस्त को भल पाउनु आमे भल पाउछु काहा को ना आमे भल पाउछु हम बापा मां को आमे भल पाउछु हम प्रेमिका को आमे भल पाउछु हम भाई बहन को आमे एमती भल पाउछु
किंतु आमे समस्त को भल पाऊना, आमे गछ को भल पाऊना, आमे बाघ को भल पाऊनु, आमे साप को भल पाऊना, आमे भल पाऊना। किंतु भक्ति योग मार्ग भितर जो प्रवेश करने कथाटी प्रभु कहते जोटा कि थॉट्स एंड एफर्ट्स 426 रे प्रभु श्री अरविंद कहते निज कथाटी हूँ से कथाटी जे आम भितर जो पार्थिव संपर्क विषय आम जानूचु से पार्थिव संपर्क कौन हम ना समस्त को भल पाइबार अर्थ से व्यवहार हम। प्रभु जमी कहते ये समग्र विश्व वसुधैव कुटुंबकं जो अर्थ रही सनातन धर्मर मूल तत्व से मूल तत्व भितर को आमको प्रवेश करने को पड़ो। तार अर्थ हूँ जहाँ आम पार्थिव भल पाइबा कथाटी को जाचु से पार्थिव भल पाइबा कथाटी समस्त सी हम ऑल लविंग ऑल ब्यूटीफुल समस्त को भल पाइला आ कौन ऑल ब्यूटीफुल माने समस्त को सुंदर बोली देखिबा आमर चक्षुटी से भली हबो। आमर चक्षुटी कौन हबो ना सब किछि सुंदर बोली देखिबो, सुंदर भितर बसवास करिया पे चाहिबो, सौंदर्य को तैयारी करिवो, निजे सुंदर होई उठिबो। तार कहबार अर्थ होउची समस्त को सुंदर माने समस्त को समान दृष्टि देखिबा, समस्त को श्रद्धा करिबा। आ गोटे कौन कहते ऑल ब्लिसफुल समस्त को समान दृष्टि देखिबा, समस्त सहित मितवाक्य पोषण करिबा प्रयोग करिबा। कोमल विनय वचन कही तो शिव प्राणी मन जहाँकि भागवत रे कहउची आमे सेही भाबे भाबरे कथावार्ता करिबा को चाहिबा, कथावार्ता हेबा। ता द्वारा कौन हम ना आम भक्ति जोगर मार्ग भितर को प्रवेश करवा एवं भक्ति जोगर मार्ग रे जेतलो उपनीत हेबा यही अवस्था को प्राप्त हेले भक्ति जोग मार्ग भितर को उपनीत हेले। भक्ति जोगर मार्ग भितर को उपनीत हेले तापर जो कर्म करवा सेही कर्मटी होची कर्मयोग, सेही कर्मटी होची कर्मयोग। तेणु भगवान श्रीकृष्ण से कथा कहते सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकः शरणं व्रज। तेणु जो सर्वधर्मान परित्यज्य धर्म कहले कौन धारयति इति धर्म आम शरीर जो धर्म को आम जहाँ धारण करती आमर प्राण अच्छी आमर मन अच्छी आमर शरीर अच्छी प्राण कार्य करे मन कार्य करे शरीर कार्य करे जहाँ जहाँ सब आमर कार्य गुड़िक हुए ये शरीर माध्यम से सब को कौन हम ना भगवान निकट में समर्पित हम। सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकः शरणं व्रज अहं त्वां सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः जोड़ा कहते। तेणु तू जहाँ कार्य करू से कार्य मते समर्पण करू द्वारा कौन हम ना आउ तो भितर पापर कथा रही जहाँ भगवान श्रीकृष्ण कहते अर्जुन को। तेणु आम से कार्यटी करने को हम जोड़ा सर्वधर्मान परित्यज्य बोली जो कहुई से भावटी हूँ कौन ना कर्मयोगर भावटी और से कर्मयोगटी केमिति तैयारी हम ना ता पूर्व आम भक्ति जोगर मार्ग भितर को प्रवेश करथिया कथा। भक्ति जोग मार्ग भितर केतेबेले प्रवेश करवा ना जेतेबेले आम ज्ञान जोग मार्ग रे थिबा। ज्ञान जोग मार्ग भितर रहिबार कंडीशन ढाला कौन ना आम माया को त्याग करवा। अच्छा ज्ञान जोग मार्ग भितर को प्रवेश करिवार अर्थटा होची कौन ना आम समाधि प्राप्त होइतिबो। जदि आम समाधिस्थ हो पारुथिबा समाधि को प्राप्त करथिबा तेबे आम ज्ञान जोग भितर को प्रवेश कर परिबा। अच्छा समाधिरा केतेबेले हबो ना जेतेबेले आम राजयोग को ग्रहण करथिबा वरण करथिबा निज जीवन रे। तेणु मोटामोटी कहवाक गले कर्मटी सेतेबेले भगवत कर्म हम एवं कर्मटी सेतेबेले भगवान निकट में निवेदित हम जेतेबेले जड़े भक्ति जोग मार्ग भितर को प्रवेश करिथिबो। भक्ति जोग मार्ग भितर प्रवेश करने को हेले से ज्ञान जोग मार्ग भितर प्रवेश करिथिबो। ता पूर्व समाधि हेतिबो ता पूर्व राजयोगी हेतिबो। तेणु भाई भणी माने यह ही होची पूर्ण जोगर भाषा। तेणु पूर्ण जोग भितर को प्रवेश करने को हेले आमको प्रथमे राजयोगरु आरंभ करने को हबो। अदरवाइज आम पूर्ण जोग भितर को केबे हेले पाद देउ नाहंती। एवं ए जो जोगर कथा रही ये प्रकृति जो अनुपात रे परिवर्तन हबो से अनुसार विश्व प्रकृति मध्य रूपांतर हबो एवं विश्व प्रकृति रे जो शक्ति सब रही से सब आमर प्रकृति भितर को अवतरण करिवो। से जो अवतरण करिवो तापई मुख साक्षी माने मूल साक्षी होचंदी जे आमर मनटी समाधि अवस्था रे उच्चतर चेतना सहित संपर्क स्थापन करिवो। समस्त को धन्यवाद। वंदे मातरम।